कारवाईची कुठलीही न देता महापालिकेने आज मोहम्मद अली चौकात अतिक्रमण हटविले नागरिकांनी रोष व्यक्त केला कुठलीही कारवाई करताना त्या विषयीची नोटीस न देता ही कारवाई करण्यास आली इतकेच नाही तर सार्वजनिक जागा नसताना ट्रस्टच्या जागेवरचे अतिक्रमण काढले गेले पूरा शहर चाहता है साथ में मैं भी चाहता हूँ कि आप बुरा शहर से अतिक्रमण हटना चाहिए लेकिन प्रशासन को काम करते वक्त इंटीमेटेशन करना चाहिए कि प्रशासन है उसका अधिकार है अगर अतिक्रमण कोई करेगा तो वो तोड़ेंगे लेकिन इंटीमेट तो करना चाहिए कि हम फला फला तारीख को ये तारीख से ये तारीख तक इसके एरिए के अंदर अतिक्रमण तोड़ रहे हैं इन्होंने आनंद फानन के अंदर अतिक्रमण तो नहीं जो प्राइवेट प्रॉपर्टी थी एक मस्जिद की प्रॉपर्टी पर हाथ डाला आज जुमे का दिन है शराव का महीना चल रहा है ये अकोला महानगर पालिका क्या करवाना चाह इसका उद्देश्य क्या है जुमे के दिन मस्जिद की प्रॉपर्टी तोड़कर आप साबित क्या करना चाह रहे हैं इस शहर की आप शांति भंग करना चाह रहे हैं महापालिका अतिक्रमण विभागाने आज सकाळी अकराच्या सुमारास अचानक मोहम्मद अली चौकातील अतिक्रमण साफ केले तर केलेली कारवाई ही चुकीची असून ट्रस्टच्या जागेवरचे दुकाने हटवल्याचा आरोप स्थानिक रहिवाशांनी केला आहे या ठिकाणी अतिक्रमण विरोधी कारवाईस विरोध नसताना महापालिका प्रशासनाने कुठलेही सूचना नोटीस मार्किंग न करता कारवाई केल्याचा रोष स्थानिकांनी व्यक्त केला बिल्कुल ये गलत है और हम कमिश्नर से बात करेंगे और उनको ये बताएंगे अगर आपको आकोला शहर की शांति खराब करना है तो ये तरीका चलेगा नहीं कार्रवाई को विरोध नहीं है जिस तरीके से आप कर रहे हैं उस, उस उस कारण को विरोध है मैं आपके चैनल के माध्यम से कमिश्नर को प्रशासन को और, और पुलिस डिपार्टमेंट से मैं गुजारिश करता हूं कि श्रावण मास चल रहा है मेहरबानी कर कर ऐसा कोई हरकत ना करे जिससे किसी की भावना आघात हो या किसी के ऊपर कोई प्रॉब्लम खड़े हो शहर पहले संवेदनशील के लेवल से लगा हुआ है और बाकी राजकीय पार्टियाँ चाहती है कि शहर की शांति भंग हो तो प्रशासन उनका साथ ना दे ताजनापेठ पोलीस चौकी नजीक ही कारवाई केल्याची माहिती आहे खासगी ट्रस्टच्या जागेवरचे दुकाने का तोडल्या गेली असा प्रश्न स्थानिकांनी उपस्थित केला महापालिकेच्या अतिक्रमण नगरचना विभागाने या विषयावर कुठलीही माहिती दिली नाही कारवाई पूर्ण झाल्यानंतर त्या ठिकाणाहून पोलीस आणि महापालिका पथक निघून गेले आहे दरम्यान रस्त्यावरचे अतिक्रमण अतिरिक्त बांधकामांची नोटीस महापालिका प्रशासनाने देण्याची गरज व्यक्त केली जात आहे महानगर पालिका की तरफ से मोहम्मद अली चौक में कार्रवाई की गई अतिक्रमण कहीं होता है तो कोई जनता इसके खिलाफ़ में वो नहीं बोलती लेकिन उसको नोटिस देना अति आवश्यक है कौन सी प्रॉपर्टी किसकी है अतिक्रमण में कितनी जगह है ये अगर पहले से अगर किसी को बता दिया जाए तो नुकसान नहीं होता ये प्रॉपर्टी कागजीपुरा मस्जिद ट्रस्ट की जगह है और ये कागजीपुरा ट्रस्ट के होने की वजह से उस पर जो भी काम है और जिस तरह से तोड़ा गया ये गलत तरीके से तोड़ा गया है और अगर अगर बाहर अगर कोई चीज़ है किसी को भी इंटीमेशन अगर दी जाए नोटिस दी जाए तो हमारे इलाके के लोग खुद ही अपने हाथों से निकाल लेते हैं हमने इससे पहले फतेह चौक की मस्जिद को भी जो है अपने हाथों से निकाला है हम अतिक्रमण की कार्रवाई को कोई नहीं चाहते लेकिन पहले से इंटीमेशन देना चाहिए बताना चाहिए कि कितनी जगह बाहर है क्या है तो लोग सहयोग करते हैं बेसहयोग करने की वजह से मामले कहीं बिगड़ जाते हैं प्रशासन से आपने सवाल किए तो क्या कहें प्रशासन के पास किसी प्रकार का जवाब नहीं था कोई ठोस जवाब नहीं था उनके पास में उन्होंने कार्रवाई करने के पहले संबंधित लोगों से बातचीत करना था और उनको बताना था कोई निशानी मार के जाते हर जगह का एक रूल है कि एक निशानी मार दी जाती है कि हमको इतनी जगह खाली चाहिए करके किसी प्रकार का कोई कार्य नहीं किया गया है यहाँ पर